क्या आपने कभी ऐसे कीड़े देखे हैं जो इंसानों की तरह खेती करते हैं? दोस्तों, ये हैं लीफ कटर एंट्स यानी पत्ते काटने वाली चींटियां। इनकी सबसे अनोखी बात ये है कि ये पत्ते खाती नहीं है, बल्कि उन्हें अपने घर ले जाकर जमीन के नीचे छुपा देती हैं। वहाँ ये चींटियां पत्तों पर एक खास तरह का फंगस उगाती हैं और फिर उसी फंगस को खाती हैं। यानी ये छोटे छोटे कीड़े असल में किसान होते हैं। इतना ही नहीं, ये लाखों की तादाद में मिलकर काम करते हैं और हर चींटी को पता होता है कि उसका काम क्या है। कोई पत्ते काटता है, कोई उठाता है, कोई रास्ता साफ करता है, बिल्कुल इंसानी टीम वर्क की तरह। सोचिए दोस्तों, इतनी छोटी सी मखलूक के अंदर ये सलाहियत किसने रखी? बेशक ये अल्लाह की कुदरत का ही करिश्मा है।